नमस्ते दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल। दोस्तों, क्या आप सोते समय खर्राटे लेते हैं? सब लोग तो नहीं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सोते समय खर्राटे लेते हैं। तो क्वेश्चन ये है, ये खर्राटे होता क्या है और ये सोते समय क्यों आता है? खर्राटे दिन प्रतिदिन एक गंभीर समस्या में बदलता जा रहा है। काफी लोगों को इनकी वजह से शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। ये खर्राटे के बारे में काफी चौंका देने वाली बात है कि खर्राटे से पीड़ित लोगों को तब तक ये पता नहीं चलता है वो इसके पीड़ित है, जब तक कि कोई दूसरा व्यक्ति उन्हें ये ना बताए। पहले हम जानेंगे खर्राटे क्या है। खर्राटे एक ऐसी ध्वनि है जो गले में मौजूद टिश्यू से पास होने पर आती है। ज्यादातर लोगों को खर्राटे की समस्या कभी ना कभी होता है, जो सामान्य तरीके अपनाने पर ठीक हो जाता है, लेकिन कुछ लोगों के लिए ये गंभीर समस्या हो सकता है। खर्राटे क्यों आते हैं? खर्राटे मुख्य रूप से गले में हवा के टिश्यू में फंसने की वजह से होती है। खर्राटे सोने के तरीके, सोने का स्तर, दवाई के सेवन, शराब के सेवन से प्रभावित होता है। दरअसल इसके दौरान गले में अतिरिक्त फैट जम जाता है। खर्राटे तब होता है जब आपकी सांस का चलना काफी धीमी हो जाता है या आपका सांस सोते समय एक बार में 10 सेकंड से अधिक समय तक सांस रुकती है। इसके दौरान हमें खर्राटे आते हैं। जीवन में थोड़े बदलाव करने से खर्राटे को सुधार जा सकता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल हिंदी चित्रलिपि को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।